हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ बेहद खास, कुछ ऐसी चीजें जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। हमने आपको अपने पहले एपिसोड में चीन के खान पान के बारे में बताया। आपको ये दिखाया कि चीन के लोग किस तरह से हर जीव की खाल उधेड़ कर खा जाते हैं, कैसे नरभक्षी की तरह उनका खाना होता है। लेकिन इस एपिसोड में हम आपको उससे भी कहीं ज्यादा खतरनाक चीन के लोगों के खाने के अंदाज को दिखाएंगे। कैसे वहाँ के लोग जिंदा सांप को खा लेते हैं, बिना पकाए गधे का मांस खा लेते हैं, चूहे के छोटे छोटे बच्चों को जिंदा चबा जाते हैं। दोस्तों, आपको पहले ही बता दूं कि हो सकता है कि आपको वीडियो में कई ऐसी चीजें दिख जाएं जिसे देखने के बाद आपको खाने से घिन आ जाए, लेकिन हम तो बस आपको सच्चाई से रूबरू कराना चाहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के नए एपिसोड की। साथ ही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर यही वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज पेज को लाइक कर दीजिएगा। नंबर 1, बंदर का मांस। जी हाँ दोस्तों, चीन के लोग बंदर का मांस बहुत खाते हैं। वहाँ के लोगों में बंदर का मांस बहुत पॉपुलर है। हालांकि ये डिश बहुत ही बदबूदार होता है, लेकिन वो तो हम जैसों के लिए होता है ना, चीन में सब चलता है। ये देखिए कैसे यहाँ के लोग बंदरों को मार के खा रहे हैं। दोस्तों, आपको ये भी बता दूं कि कुछ लोग तो यहाँ बंदर के सर का मांस भी खा जाते हैं, वो भी कच्चा। जी हाँ, कच्चा बंदर के सर का मांस ये खाया जाता है चीन में। यहाँ माना जाता है कि अगर आप बंदर के सर का कच्चा मांस खाते हैं तो आप में भी बंदर की तरह एक्टिवनेस आ जाती है। कुछ लोग इसे रोस्ट करके भी खाते हैं, लेकिन कमाल है, कोई इंसान बंदर का मांस कैसे खा सकता है। पर ये चीनी लोग हैं, ये कुछ भी खा सकते हैं। नंबर 2, वल्चर यानी गिद्ध का मांस। दोस्तों, गिद्ध जिसे हम यमराज भी कहते हैं, ये चीन के लोग इस पक्षी को मारकर खा जाते हैं। शायद आपको हंसी भी आ जाए ये सोचकर कि ये पक्षी तो खुद ही मरे हुए जानवरों का मांस खाता है, इसे कौन खा सकता है। लेकिन ये चीन के लोग भाई किसी भी चीज को खा सकते हैं और पचा भी सकते हैं। इस मामले में ये किसी दरिंदे से कम नहीं होते। चीन में गिद्ध को मारकर कच्चा मांस सलाद के साथ परोसा जाता है। यहाँ के लोगों का मानना है कि अगर आप सलाद के साथ गिद्ध का मांस खाते हैं तो आपका इम्यून पावर बढ़ जाता है और आप कभी बीमार नहीं होते। आपको ये भी बता दूं कि इस मांस को कई लोग करी की तरह भी बनाते हैं। वैसे सोचने वाली बात यह है कि अगर गिद्ध का मांस खाने से चीन के लोग अंदर से मजबूत होते तो वहाँ इतनी बीमारी तो नहीं फैलती। उन्हीं की हरकत से तो आज पूरी दुनिया बीमार है। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं इस वीडियो पे अपनी राय। नंबर 3, कच्चा सांप। ये चीन के लोग न जाने क्या क्या खाते हैं, जिसे देखकर हम और आप 7 दिनों तक घर से नहीं निकलते, उसे ये चीन के लोग कच्चा चबा जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सांप की। हमने आपको पहले के एपिसोड में दिखाया था कि चीन के लोग बॉइल्ड स्नेक खाते हैं, लेकिन यहाँ आपको दिखाऊंगा कि ये तो कच्चा सांप खाने लगे हैं भाई। ये तो पहले एपिसोड से दूसरे एपिसोड के बीच में एक स्टेप आगे निकल गए। आपको बता दूं कि शेफ पहले सांप का स्किन निकाल देते हैं, उसके बाद वो सांप को सीधा एक प्लेट में डालकर कुछ चटनी के साथ खाने लगते हैं। ओह गॉड, थैंक्स कि मैं चीन में पैदा नहीं हुआ, नहीं तो भूखे मर जाता भाई मैं। जिंदा सांप, वो भी सलाद की तरह। आपको बता दूं कि ये काफी महंगी डिशेस में आता है, इनकी दुनिया ही अलग है, भूल जाओ आप इनको। नंबर 4, चूहों के बच्चे। क्या आप कभी इमेजिन भी कर सकते हैं, चीन के लोग जिंदा चूहे के बच्चों को खा जाते हैं। जी हाँ, और यहाँ ये सब लीगल भी है। चीन में चूहे बहुत होते हैं, वहाँ चूहों का मांस भी बहुत सस्ता मिलता है, लेकिन कोई सोच भी नहीं सकता कि कोई जिंदा चूहों को कैसे खा सकता है। ना तो चूहों की स्किन निकाली जाती है, ना तो उनको साफ किया जाता है, बस पकड़ा और खा गए। बिल्कुल वैसे ही जैसे हम अपने खेतों से गन्ने का पेड़ निकाल के खाने लगते हैं। इसे तो देखकर भी घिन आती है। न जाने ये लोग ये सब कैसे खा लेते हैं। शराब के साथ, सलाद के साथ, हर किसी डिश के साथ ये जिंदा चूहे के बच्चों को अपना खाना बना लेते हैं। तभी तो आजकल हर दूसरे दिन चीन से नए नए वायरस दुनिया पे अटैक कर रहे हैं। चीनी भाई लोगों, कुछ तो वेज खा लो यार। क्या आप कभी इस तरह की हरकत कर सकते हैं? हमें कमेंट करके जरूर बताइए। नंबर 5, ओयस्टर। दोस्तों, इसे हम देसी भाषा में घोंगा भी कहते हैं। चीन के लोग इस घोंगे को जिंदा ही खा जाते हैं। इनको बिल्कुल भी ना तो इसे उबालने की जरूरत महसूस होती है और न ही फ्राई करने की। ये बस घोंगे को अपनी प्लेट पे रखते हैं और खाना शुरू कर देते हैं। चाइना के लोग कहते हैं कि अगर आप पहले ओयस्टर को जान से मारेंगे और उसके बाद खाएंगे तो उसका मांस खाने लायक नहीं बचता, इसलिए वो ओयस्टर को जिंदा ही पकड़ के खा जाते हैं। कई बार तो ये उनकी प्लेट में चलते भी रहते हैं, लेकिन चीन में किसी को घिन नहीं आती। वहां तो सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। ये देखिए इस बंदे को कितने स्वाद से खा रहा है ये ओयस्टर को। मुझे तो देख के उल्टी आ रही है। ये तो भाई कुछ भी खा सकते हैं, इंसान के नाम पे हैवान नहीं है। नंबर 6, जिंदा मछली। ये आपने बिल्कुल सही सुना। ये चाइना के लोग आजकल सब कुछ जिंदा ही खाने लगे हैं, तभी तो ये जिंदा फिश भी खा रहे हैं। ये करते क्या है, चलिए आपको बता देते हैं। ये बस मछली को तालाब से पकड़ते हैं और उसके बाद उसे खाने लग जाते हैं।
न तो मछली को साफ करते हैं, नहीं बॉईल करते हैं, नहीं मसाला वगैरह कुछ, बस कच्चा और वो भी जिंदा मछली खा लिया उसे। चीन में जब इस तरह का खाना कई बार आपको आपकी प्लेट में परोसा जाएगा तो उस समय प्लेट में मछलियां जिंदा रहती हैं, वो वैसे ही सांस ले रही होती हैं। पर भाई चीन है और जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया, यहाँ सब चलता है, जिसको जो मर्जी वो खा सकता है। हालांकि पहले कहा गया कि जिंदा मछली खाने के खिलाफ है चीन की सरकार, लेकिन जिस तरह से खुलेआम वहाँ के रेस्टोरेंट वाले इस डिश को बेच रहे हैं, लगता नहीं कि किसी को वहाँ की सरकार से डर भी है। अब खुद ही देखिए ना कैसे लोग जिंदा मछली को खाए जा रहे हैं। आपकी फेवरेट डिश क्या है? आप कमेंट करके प्लीज बताइए हमें। आई होप जिंदा मछली ना हो। नंबर 7, ऑक्टोपस। दोस्तों इसके बारे में तो हमने आपको पहले एपिसोड में भी बताया था, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे जिंदा ऑक्टोपस को चाइना और नॉर्थ कोरिया के लोग खाते हैं। दोस्तों जैसे ही कोई चीन में ऑक्टोपस को पानी से निकालता है, बस उसके बाद वो जिंदा ऑक्टोपस को खाने लगता है, अपनी प्लेट पे रखता है और खा लेता है। क्या आप यकीन कर सकते हैं? क्या ये इंसानों का काम हो सकता है? क्या इंसान इस तरह से खाना खाते हैं? आपको जानकर हैरानी होगी कि हर साल चीन में 20 से 30 लोगों की मौत जिंदा ऑक्टोपस खाने से हो जाती है। क्योंकि जब आप जिंदा ऑक्टोपस को खाते हो तो वो आपकी सांस लेने वाली नली में कई बार फंस जाता है, जिसकी वजह से आपकी मौत ऑन द स्पॉट हो जाती है। एक तो दिखने में इतना भयानक, ऊपर से खाने के बाद मौत के चांसेस, कौन खाएगा इसे? लेकिन इसी दुनिया में कुछ बावले लोग भी हैं भाई, उनको कौन समझाए। नंबर 8, बतख का अंडा। दोस्तों अंडा खाना कोई गलत बात नहीं है, हर इंसान अंडा खाता है, लेकिन चीन के लोग तो इसमें भी कुछ अलग ढूंढने का प्रयास करते हैं। चीन के लोग बतख का अंडा तब खाते हैं जब उस अंडे में छोटे बतख का बच्चा होता है। जी हाँ, सोचकर भी घिन आ जाए। हालांकि यहाँ तो सब चलता है, लोग जानबूझकर बतख के अंडे को तब फोड़ते हैं जब उसमें छोटा बच्चा हो जाता है। वो अंडे के अंदर का हर पार्ट खा लेते हैं। कई बार तो ये लोग इस अंडे को बगैर फ्राई किए ही खा लेते हैं। ऐसा कौन करता है भाई? इतने दरिंदे तो जानवर भी नहीं होते जितने ये होते जा रहे हैं। नंबर 9, जिंदा झींगा। अब यार झींगा खाना तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन चीन के लोग जो जो हरकतें करते हैं वो टोटली एबनॉर्मल है। जी हाँ दोस्तों, जिंदा झींगे को पकड़ के ये शराब की ग्लास में डाल देते हैं, उसके बाद छटपटाते झींगे को वो सीधे दांतों से चबा जाते हैं। जी हाँ, ये है चीन के लोगों के खाने का अंदाज। हालांकि झींगा वो भी जिंदा और भी कुछ देशों में खाया जाता है, लेकिन चीन के लोग शराब में जिस तरह से झींगे को पहले तड़पाते हैं और उसके बाद खाते हैं, ऐसा किसी और देश में अब तक देखने को नहीं मिला है। मुझे लगता है यहाँ के लोगों को बस एक बहाना चाहिए कुछ भी खाने का। आपको क्या लगता है दोस्तों? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। नंबर 10, मेढक और छिपकली। जी हाँ दोस्तों, चीन वाले एक साथ मेढक और छिपकली को रोस्ट करके भी खा लेते हैं। उनका कहना है कि मेढक के मांस में जब आप छिपकली को मिला के खाते हैं तो उसकी बात ही अलग होती है। भाई बात तो इन चीन के लोगों की भी अलग ही है। भला मेढक और छिपकली को कौन खाता है यार? तभी तो हम कह रहे हैं कि चीन के लोगों ने दूसरे जीवों को इतना परेशान किया है कि आज नेचर न सिर्फ इस देश से बल्कि पूरी दुनिया से हिसाब मांग रही है। आज सड़कों पे जीव जंतु खुलेआम घूम रहे हैं। लेकिन इंसान अपने घरों में क्या दें? दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा जरूर, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है। साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर यही वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज पेज को लाइक जरूर कर दीजिएगा।